بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وهو خير المعين وصلى الله على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتقبين المنتجبين الذين عذب الله انهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما بقية الله إلا أعظم في الأرضين روحي وارواح العالمين لما اكتبت رابح الفداء ولعنة الدائمة الأبدية على أعدائهم ملعونين من الآن إلى قيام يوم الدين ما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المجيد وقربانه الحميد بسم الله الرحمن الرحيم ألم يعلم بأن الله يرى درود بر محمد وآل محمد مسجد النبی صحابہ کی محفل کائنات کی کل کی کل رحمت نے اپنے پاک صاحب کے پاک چہروں کی طرف دیکھ کر فرمایا جو بندہ مجنبی پہ اور میری آل پہ درود بھیجے وہ بندہ مجنبی پہ اور میری آل پہ کوئی احسان نہیں کرتا صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ درود آپ پہ اور آپ کی آل پہ احسان بھی آپ پہ نہیں پھر وہ بندہ کرتا کیا ہے مصطفیٰ نے مسکرا کر فرمایا جو ہم پہ درود بھیجے وہ حقیقت میں اپنی ماں کی طہارت کی گواہی دیتا ہے اونچی آواز میں درود بھیجیے آل محمد کی ذات پہ دعا ہے خالق محمد و آل محمد کا صدقہ مہکی گناہگار ناچیز کا پڑھنا عظیم اداداروں کو سننا ہمارے بھائیوں کے صرف ادا کا بچھانا پردے میں ہماری ماں اور بہنوں کا پیدل چل کر آنا پاک سیدہ اپنی پاک بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے جتنا مومنین تشریف فرما ہے بادشاہ امام رضا کا صدقہ خالق ہر مومن کو رزق وسیع عطا فرمائے اگر کوئی مومن مریض ہے بیمار کربلا کا صدقہ خالق ہر مریض مومن کو شفا کلی نصیب فرمائے جن مومنین نے حقیر گناہگار ناچیز کی ذمہ دعائیں لگائیں خالق ہر مومن کی ہر حاجت کو پورا فرمائے یہاں سے لے کر آخری عزادار تک میری التماس سمجھو وصیت سمجھو نصیحت سمجھو مومن جب بھی ذکر شبیر کے لیے کریم حسین کی بارگاہ میں پیدل چل کر آیا کر حسین سے کچھ مانگا کر تیرے اور میرے سوال کرنے میں دیر ہو سکتی ہے حسین کے کرم میں کوئی دیر نہیں آمین ضرور کہنا خالق ہم گناہ گاروں کو کربلا مولا کی زواری نصیب فرما سرکار ولی اللہ سریم میں زمن کے ظہور میں تاجیل فرما اگر کوئی مومن بے اولاد ہے بالخصوص رائے غلام علی حاضرین کے بسمندگان لواحقین میں اگر کوئی مومن بے اولاد ہے پاک شبیر کی پاک اولاد کا صدقہ خالق ہر غریب امیر کی بیٹی کے گھر کو آباد ارشاد فرما حسین بادشاہ کی عزت کا صدقہ ہر آزادال کو عزت نصیب فرما جتنے مومنین اس دنیا کو چھوڑ کے جا چکے خالق ہر مومن مرحوم کو شفاعت بیبیت و عالم نصیب فرما دعا کی قبولیت کے لیے اونچی آواز میں درود بھیجیں آل محمد کی ذات پہ جو مومن جتنی جلدی کربلا جانا چاہتے ہیں اتنی اونچی آواز میں درود بھیجیں آل محمد کی ذات پہ ماشاءاللہ تعداد کافی ہے رسول کی بیٹی آپ کو کس کا محتاج نہ کرے حسین کی ماں عزت عطا فرمائے اس گرمی میں ذکر شبیر بیٹھ کر سننا یہ عشق ہے حسین کریم سے کوئی طاقت ہے جو بندے کو بستر میں گھر پہ آرام سے نہیں بیٹھنے دیتی اس طاقت کا نام حسین ابن علی اللہ سلامت رکھے رسول کی بیٹی نہ ہاتھوں کو کس کا محتاج نہ کرے مومن کا گرمی بڑی ہے آگ نہیں بنتا کہ کسی کو زحمت دی جائے لیکن ممبر کا ممبر سے اتنا فاصلہ اچھا نہیں ایک دعا بھی بڑی دینے لگا ہوں چند چند قدم ممبر کے قریب آ جائیں خالق آپ کو مولا امام رضا کی زواری نصیب فرمائے خالق آپ کو ملکہ شام کی زواری نصیب فرمائے حسین کی ماں ان ہاتھوں کو اس زمانے میں کسی کا محتاج نہ کرے رسول کی بیٹی ہر ادادار کو آباد ارشاد فرمائے اونچی آواز میں درود بھیجیے آل محمد کی ذات پہ اجازت ذکر آل محمد شروع کیا جائے ذات جلیل نے ارواح عالمین کو خلق کیا جس جس شے کا تعلق روح کے ساتھ تھا اللہ نے اس کو عرش مولا پہ اکٹھا کیا اللہ سلامت رکھے حسین کی ماں عزت عطا فرمائے آپ نہ بھی بولیں آپ کا بیٹھ جانا میں مطمئن ہوں
इंसान जिस तरह इस दुनिया में, इसको कहते हैं आलमे दुनिया, आलमे दुनिया, इसके बाद कफन पहनने से लेकर आलमे महशर तक, इसको कहते हैं आलमे बरज़ख। अगर थोड़ा सा मेरा साथ दे, मैं लफ्ज बदल कर कहूँ, कफन पहनने से लेकर अली बादशाह के चेहरे की ज़ियारत तक, अल्लाह सलामत रखे रसूल की बेटी ना हाथों को किसका मोहताज ना करे, उसको कहते हैं आलमे महशर। यानी आप और मैं इसके बाद हैं मुसाफर, आलमे दुनिया, आलमे बरज़ख, आलमे महशर। इसी तरह ये रूह आपकी और मेरी पहले भी कई आलमों का सफर करके आ चुकी। अल्लाह कुरान की पहली आयत सूरह हम्द में इरशाद फरमाता है, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हम्द है उस अल्लाह के लिए जो आलमीन का रब है। पता चला जहां एक नहीं और भी जहान है, जिसके पहले हम सफर करके आ चुके, उसको कहते हैं आलमे जर, आलमे मीसा, आलमे अरवा। तवज्जो है मेरी तरफ। अल्लाह सूरह यासीन में इरशाद फरमा रहा है, अलम आहद इलैकुम या बनी आदम अल्लाह ताबुद शैतान, ऐ फरजंदे आदम, क्या तूने मुझे अल्लाह के साथ वादा नहीं किया कि तू कभी किसी शैतान की पूजा नहीं करेगा। ये वादा मुर्शिदी दुआ फरमाना, ये वादा यहाँ पे नहीं किसी और मकाम पे है। जिनके चेहरे मुतमिन नहीं हुए, कुराने मजीद की एक और आया पढ़ता हूँ, अल्लाह कहता है अलस्तु बिरब्बिकुम कालू बला, क्या मैं तुम्हारा परवरदिगार नहीं। सब ने कहा तू ही हमारा रब है। ये वादा यहाँ नहीं वहां पे है। अल्लाह सलामत रखे रसूल की बेटी इज्जत अता फरमाए। पता चला कुछ बंदे ने अपने अल्लाह के साथ, अपने माबूद के साथ इकरार किए, वो इकरार इस दुनिया में नहीं किसी और मकाम पे, उसको कहते हैं आलमे अरवा। आलमे अरवा पे जिस जिस शय का ताल्लुक रूह के साथ था, अल्लाह ने उसको अर्श मौला पे इकट्ठा किया। अगर आप मेरा साथ दें तो मैं लफ्ज बदल कर कहूँ कि ज़ाते जली ने आलमे अरवा को इमाम हुसैन का इमाम बारगाह बनाया। अल्लाह ना हाथों को किसी का मोहताज ना करे, हुसैन की माँ इज्जत अता फरमाए। गर्मी बड़ी है लेकिन ये जिक्र शब्बीर का मौजज़ा है। खुदा की कसम आलमे अरवा पे जिस जिस शेख का ताल्लुक रूह के साथ था, अल्लाह ने अरवाह आलमीन को इकट्ठा किया। पहला डायरेक्ट खिताब अल्लाह ने अरवाह आलमीन से किया, फरमाया कुन तो कंजन मखफिया, मैं तुम्हारा रब एक छुपा हुआ खजाना था। फअहबबतु अन उरिफा, मैं अल्लाह ने चाह कि मैं अपनी पहचान करवाऊं। फखलक तो मखलूका, फिर मैं अल्लाह ने अपनी पहचान के लिए एक मखलूक को खल किया। सब ने सवाल किया बरेला वो कौन सी मखलूक है जिससे तू अल्लाह अपना तारफ करवा रहा है। तो फिर जात जली ने फरमाया कुन तो महमूदा फखलक तो मोहम्मदा, मैं अल्लाह महमूद था, मैंने मोहम्मद मुस्तफा को खल किया। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माँ इज्जत फरमाए। बंदा नहीं अल्लाह कह रहा है कि मैं अल्लाह माबूद था, मैंने मोहम्मद मुस्तफा को खल किया, मैं अल्लाह आला था, मैंने अली मुर्तजा को खल किया, मैं अल्लाह फतर समावात वल अर्ज था, मैंने जनाब सैयदा को खल किया, मैं अल्लाह मोहसिन था, मैंने हसन इब्ने अली को खल किया, मैं अल्लाह कदीम लेसान था, मैंने हुसैन इब्ने अली को खल किया, मैं अल्लाह माबूद था, मैंने अली जैनुल आबिदीन। जो बंदे जिक्र शब्बीर में तशरीफ फरमा है बात उन बंदों के लिए है, मैं अल्लाह माबूद था, मैंने अली जैनुल आबिदीन को खल किया, मैं अल्लाह अलीम था, मैंने बाकिरुल अलूम को खल किया, मैं अल्लाह खालिकुस सिद्क था, मैंने जाफर सादिक को खल किया, मैं अल्लाह काजीउल हाजात था, मैंने मूसा काज़म को खल किया, मैं अल्लाह राजी था, मैंने अली इब्न मुसर रिजा को खल किया। बात उस बंदे से है जिसको 14 के नाम याद है, माँ की गोद से लेकर आज के दिन तक जिक्र शब्बीर सुनता है। बंदा नहीं अल्लाह कह रहा है मैं राजी था, मैंने अली
अपना मुसब रिजा को हल किया। मैं अल्लाह खाले को तकावा था, मैंने तकिये आले मोहम्मद को हल किया। मैं अल्लाह खाले को नकावा था, मैंने अली नकी को हल किया। मैं अल्लाह खाले को अस्करे वल खलक था, मैंने हसन अस्करी को हल किया। मैं अल्लाह कयूम था, मैंने कायम आले मोहम्मद को हल किया। ऐसे नहीं, गर्मी बड़ी है, अली का नाम बुलंद है, मुस्तफा का फरमान है, अली का नाम जिस जबान पे जारी हो अल्लाह उस जबान को किसी का मोहताज नहीं करता। सदके दिल के साथ बंदा अली का नाम ले, मासूम फरमाते हैं तेरे हजार सजदों से अफजल है जो बंदा अली अली करे। अल्लाह कहता है अगर घर में रिस्क कम है अल्लाह रिस्क अता करता है, अगर कोई मरीज है अली का विरद करने से अल्लाह उस मरीज को शिफा अता करता है। मुस्तफा का फरमान है अली का नाम हलाली हरामी की पहचान है, अली का नाम मोमिन मुनाफिक की पहचान है, अली का नाम खत्मे कुरान का सवाब है। सीने की ताकत लगाते हुए दोनों हाथ बुलंद करके नारे हैदरी। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माज दादा फरमाए, अल्लाह ने जब ये तारफ फरमाया फरमाया मेरी मखलूक याद रखना, इनका किरदार है, इनकी सीरत है, इनका नूर है, ये मुझ जैसे मैं इन जैसा। मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूँ, ये मुझसे मैं अल्लाह इनकी वजह से। एक छोटी सी बात करता जा रहा हूँ, कई बंदों के चेहरे परेशान हो गए हैं। अल्लाह मोहताज नहीं, अल्लाह ये भी कह सकता था हो वल्लाह हो आहद कि वो अल्लाह एक है। पढ़े लिखे चेहरे तशरीफ फरमाने ने कहा कुल, नबी आप कहें कि मैं अल्लाह एक हूँ, इसका ये मतलब नहीं कि वो मोहताज है मुस्तफा का। जमाने को अल्लाह बताना चाहता है कि जिसने मेरे दर पे आना है पहले मोहम्मद की दहलीज पे सजदा करे। फिर फरमाया इनका नूर एक, इनका किरदार एक, इनकी सीरत एक, इनकी तबीयत एक, इनकी नीयत एक। जैसे अली प्यार करे उससे महदी भी प्यार करता है। फरमाया मेरी मखलूक याद रखना, तुम्हें जो चाहिए 14 के दर पे चले जाना, रिस्क चाहिए इनके दर पे, औलाद चाहिए इनके दर पे, इज्जत चाहिए इनके दर पे। यही मैं बात मुर्शिद जी कर रहा था तो एक बंदा मजलिस के वसा से खड़ा हुआ, कहता मौलाना साहब ये बताएं, आपने कहा कि अल्लाह कह रहा है रिस्क चाहिए, वास्ता देना तुम्हारा काम है, अता करना मुझे अल्लाह का काम है। जो बंदे अली को नहीं मानते आबद हुसैन, वो भी तो रिस्क खाते हैं, जिंदगी तो वो भी बसर कर रहे हैं। मैंने एक मोहसिन नकवी के शेर के जवाब में दिया एक मिसरा पढ़ा, मैंने कहा फर्क इतना है कुछ मांग के खाते हैं कुछ खौ के खाते हैं। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माँ, इज्जत अता फरमाए, अल्लाह इन हाथों को किसी का मोहताज ना करे। फरमाए रिस्क चाहिए 14 के दर पे, इज्जत चाहिए 14 के दर पे, वास्ता देना तुम्हारा काम है, अता करना मुझ अल्लाह का काम है, मगर मेरी मखलूक याद रखना मैं अल्लाह अपने औसाफ जातियत से इनको कुछ बस बता कर रहा हूँ। मखलूक ने पूछे कौन से, फरमाए जैसे मैं अल्लाह ने नबियों को बस बता किए, नाम आदम सुफीउल्लाह बना दिया, नाम नूह नजीउल्लाह बना दिया, नाम मूसा कलीमउल्लाह बना दिया, नाम हजरत ईसा रूहउल्लाह बना दिया, नाम इब्राहिम खलीलउल्लाह बना दिया, सबका किरदार है नूर है, सबको अता करने वाला मैं। इसी तरह मैं अल्लाह इन 14 को अपने औसाफ जातियत से कुछ बस अता कर रहा हूँ। मखलूक ने पूछा कौन से, फरमाया खलाक चाहिए नबी के दर पे चले जाना, अगर तुम्हें शुजात चाहिए अली के दर पे चले जाना। जुमला पढ़ते में अपनी माँ और बहनों के लिए कहना चाहता हूँ, फरमाया अगर तुम्हें अखला हया चाहिए जनाब सैयदा के दर पे चले जाना, अगर सखी मुर्शिद चाहिए हसन इब्ने अली के दर पे चले जाना, अगर मुझ अल्लाह की राह में मरने का शौक है फिर करबला के वारिस की दहलीज पे चले जाना, अगर इबादत और सदीके जानना चाहता है फिर ज़ैनुल आबिदीन से इबादत की खैरात मांग लेना, अगर अपने अंदर जहालत महसूस करे फिर सरकार बाकरुल उलूम से इल्म की खैरात मांग लेना, अगर सच्चा सुच्चा रहबर चाहिए फिर सरकार जाफर सादत के दर पे चले जाना, अगर जमाने की मुश्किल आता है फिर मौला मूसा काज़म के दर पे चले जाना। वो बंदा जो कहता मैं जिक्र शी अपीर में आता हूँ और घर में रिज कम है, बंदा नहीं अल्लाह कह रहा है अगर तुम्हें रिज्क चाहिए फिर इमाम रजा के दर पे चले जाना। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माँ, इज्जत फरमाए, फरमाया रिस्क चाहिए
फिर सरकार रजा के दर पे चले जाना, अगर तकवा चाहिए तकिए आले मोहम्मद के दर पे चले जाना, अगर तहारत और पाकीज की चाहिए सरकार अली नकी के दर पे चले जाना, अगर जमीन और जमन चाहिए इमाम हसन अस्करी के दर पे चले जाना। बंदा नहीं अल्लाह कह रहा है आखिरी जमाने में दर बदर के धक्के मत लेना, अगर इमाम और रहबर की जरूरत पड़े फिर सरकार इमाम जमाना के दर पे चले जाना। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माँ इज्जत फरमाए। आजादार मोमिन मातमी चौदों को ऐसे मानो जैसे मानने का हक है। आले मोहम्मद नक सोएब निकालने के लिए नहीं, तस्लीम करने के लिए। सर बे तस्लीम खम तो जो है मेरी तरफ, इनको मानने का हुक्म है। इन में नक्स ऐब अल्लाह जिनको पाक करार दे, आप और मैं उसमें क्या नक्स तलाज कर सकते हैं। इन पे कुरान नाजल हुआ, अल्लाह कुरान के बारे में कहते ज़ालिकल किताब ला रैब फी, ये वो किताब है जिसमें कोई रैब नहीं। कुरान ला रैब है, अली के बेटे बेऐब है। फिर ऐसे मान जैसे मानने का हक है। किसी बंदे के कहने की वजह से अली बादशाह की दहलीज मत छोड़ो। नाम इब्राहिम लेता है बलद मुखार अफगानिस्तान के शहर में। आजादार मोमिन मातमी बानी ये मेरी बात से नशीन कर ले, ये यकीन कामल रख कि अली के बेटे हमें देखते हैं मगर दी हुई ताकत सल्लाह। नाम इब्राहिम रहता है अफगानिस्तान बलद बुखारा के शहर में। हर साल हज बैतुल्लाह पे जाता। आज दिन है सरकार ज़ैनुल आबिदीन का। एक छोटी सी अता इमाम सज्जाद की, देख अली के बेटे कितने करीम हैं। खुदा की कसम कितना प्यार करते हैं आजादार से अपने मानने वालों से। तवज्जो मेरी तरफ है। नाम इब्राहिम रहता कहां? अफगानिस्तान बलद बुखारा के शहर में। हर साल हज बैतुल्लाह पे जाता। आज का मौसम इब्राहिम ने हज की तैयारी की, जैसे हज की तैयारी की ज़ौजा करी भाई। का इब्राहिम कहां? कहता है हज बैतुल्लाह पे। ये क्या? कहता है ज़ौजे रा। ये अलहदा क्या? कहता है तुम्हें नहीं पता। साल खर्च करने के बाद वो बंदा जो सैयदों पे कुर्बान होता है, बात उस बंदे के लिए है। साल खर्च करने के बाद जो पांचवा हिस्सा बच जाए, मैं खुम्स निकालकर अली ज़ैनुल आबिदीन के हाथ पे रखता हूँ। अपने माल का खुम्स निकालकर इमाम जमाना सरकार सज्जाद के हाथ पे रखता हूँ। कहती है अजीब, इमाम को जो देता है क्या इमाम भी कुछ देते हैं? इब्राहिम चुप रहा। कहते ये बता बाकी बंदे कहाँ? कहता हज बैतुल्लाह पे। तू कहाँ? कहता मैं भी हज पे। कहते फर्क क्या है? तू भी हज पे, वो भी हज पे। तू कभी महीना, कभी 20 दिन, कभी 25 दिन, अक्सर देर से क्यों आता है? इब्राहिम कहता है तुम्हें नहीं पता। तवज्जो में कब रहे, जो बाकी लोग हज पे जाते हैं वो फकत काबा का तवाफ करके घरों को वापस आ जाते हैं, मैं काबा की रूह को सलाम करने मदीने चला जाता। अल्लाह सलामत रखे हुसैन की माँ इज्जत फरमाए। इस गर्मी में आपकी तवज्जो मेरे लिए काफी है। फरमाया का मदीने इमाम ज़ैनुल आबिदीन को सलाम करने। अजीब बंदा, देर भी घर से आता भाई जमाल हुसैन, देर भी घर से आता, माल भी इमाम को लबों पे हाथ रख कर कहता है खामोश, तुम्हें नहीं पता वो जमाने के नहीं वो अल्लाह के बनाए हुए हैं। तेरी इन बातों को मेरा इमाम सुन भी रहा है और देख भी रहा है। शेख अब्बास कुमी किताब की बलज मुंतहल मुंताला माल उसमें लिखते हैं सरकार ज़ैनुल आबिदीन के बाब में। सोचा कहती है जी हम अफगानिस्तान इमाम मदीने में बैठकर हमारी बातों को सुनते भी हैं, हमें देखते भी हैं। कहता तुम्हें नहीं पता वो बंदों के नहीं सैयदा के बेटे हैं। उनकी माँ का नाम सैयदा सदीका है, फातिमतुल ज़हरा है। उनकी आवाज मतलब भेजे जनाब सैयदा की। कहता है मैं वापसी पे दोनों बातों की खबर
एक देर से क्यों आता हूँ, दूसरा इमाम को जो कुछ देते हैं क्या इमाम भी कुछ देता है, इसकी खबर मैं बादशाह पे तुम्हें दूंगा। इब्राहिम घर से चला, तीन या चार बेटे से ज्यादा नहीं, हज बैतुल्लाह अंजाम दिया। अंजाम देने के बाद मदीने पहुंचा, सामने सरकार जैनुल इबाद तशरीफ फरमा थे, इमाम को सलाम किया, इमाम ने सलाम का जवाब दिया। पूछा इब्राहिम हज बैतुल्लाह ठीक अंजाम दिया, कहता है मौला ठीक, बच्चे ठीक थे, कहता है मौला ठीक, सफर ठीक रहा, कहता है मौला ठीक। इब्राहिम कहता है जब मैं देखना मेरी तरफ, इमाम की खिदमत में पहुंचा, इमाम दस्तरखान लगाकर खाना तनावर फरमाना चाहते थे, अली जैनुल आबिदीन ने कहा इब्राहिम आ हमारे साथ बैठ कर खाना खा। कहता है इमाम का ये कहना था, मैंने ज़हन में सोचा ये कैसे हो सकता है, ये जनाब सैयदा का बेटा, मैं इनका नौकर, ये मेरा मुर्शिद, मैं इनका मुरीद, कैसे हो सकता है कि एक दस्तरखान पे नौकरानी का बेटा, सैयदा का बेटा बैठकर खाना खाए। कहता है ये बातें मैं ज़हन में सोच रहा था, अली ज़ैनुल आबिदीन मेरी दाढ़ी पे हाथ रख के मेरी पेशानी पे बोसा देके जमाने का इमाम कहता है इब्राहिम परेशान मत हो, जो हमारे दस्तरखान पे खाना भी खाए अल्लाह उस पे भी जन्नत को वाजिब कर देता है। अल्लाह सलामत रखे, हुसैन की मां इज्जत अता फरमाए। इब्राहिम कहता है खाना तमाम हुआ, सरकार इमाम सज्जाद ने फरमाया इब्राहिम जा लोटा ले आ। कहता मैं लोटा ले आया, मासूम ने फरमाया देखना मेरी तरफ, मेरे हाथों पे डाल, मैं हाथ धोता हूँ। मासूम हाथ धोते रहे, इब्राहिम पानी डालता रहा। वो बंदा जो कहता है मेरे घर में रिज़्क़ कम है और आता हूँ ज़िक्र शब्बीर के लिए, वो देखे जरा मेरी तरफ, इमाम में सज्जाद हाथ धोते रहे, इब्राहिम पानी डालता रहा। अली के बेटे ने कहा लोटे को जमीन पे रख। कहता है मैंने आफ्ताबे को जमीन पे रखा जैसे जमीन पे रखना था। अली ज़ैनुल आबिदीन ने कहा अपनी अबा उठा, मैंने अबा को उतारा। मासूम ने फरमाया इसे जमीन पे बिछा। कहता है मैंने जमीन पे अबा को बिछाया। अली ज़ैनुल आबिदीन ने अपने दोनों हाथ जुदा किए, हीरे अलहदा, याकूत अलहदा, ज़बरजद अलहदा, मरजान अलहदा, थीनम अलहदा, थीनार अलहदा। इमाम सज्जाद ने फरमाया इब्राहिम इनको उठा और घर ले जा, अपनी सौजा से कहना घर बैठ कर शरीफों से शिकवे नहीं किए। ये है तेरे और मेरे जमाने के इमाम। मैं आपकी मोहब्बत में सिर्फ एक मिनट और। इब्राहिम पहुंचा घर, गठड़ी खोली, दिरहम दिनार हीरे जवाहरात, जैसे जौजा ने देखा, देख कर कहती इब्राहिम इतना करीम इमाम है, मुझे भी उसकी ज़ियारत करवा। इब्राहिम कहता मैं घर से चला, जैसे चला मदीने के बहर पहुंचा, मेरी जौजा का इंतकाल हो गया। जैसे इंतकाल हुआ, मैंने अपने चादर पर डाली, का जमाने के इमाम को सलाम करता हूँ, मासूम को बताता हूँ यहाँ मेरा वारिस एक अली के बेटों का घर है। जैसे जैसे मैं इमाम सज्जाद के पास पहुंचा, सलाम किया, मासूम मुस्करा कर कहता इब्राहिम चला जा, हमने तेरी जौजा को जिंदगी लिखा। कहता मैं घर वापस पहुंचा, देख अली के बेटे खुदा की कसम कितना प्यार करते हैं। वापस गया, मेरी जौजा जिंदा, पहला सलाम था मेरी जौजा का इमाम का। जैसे इमाम सज्जाद को देखा, कदमों पे हाथ लगा के रो कर कहती है यही वो हस्ती थी जिन्होंने इसराइल को हुक्म दिया इसकी रूह को वापस पलटाओ, हमने इसे जिंदगी अता की। यह है इमाम सज्जाद के दिन। मोमन जितने आजादार तशरीफ फरमा, कोशिश करना घर में जिक्र शब्बीर जरूर करवा। क्यों सवाल करो, जरूरी नहीं हजारों पढ़ने वाले हों, लाखों की तादाद में मजमा हो, एक छोटी सी घर में कहनात लगवाना, एक पढ़ने वाला अकेला तो सुनने वाला हो, मोहम्मद की बेटी तेरे हक में दुआ कर दे। हाकम शाम ने सैयद सज्जाद से कहा अली ज़ैनुल आबिदीन जैसे दरबार में पेश हुए, इमाम सज्जाद का हाथ बाकर के सर पे था, सामने कमीना शराब के नशे में बाकर के सहारे पे इमाम ज़ैनुल आबिदीन
कई घंटे खड़े रहे। जब ये होश में आया, इमाम सज्जाद के दिन है ना, जैसे होश में आया, नशे में धुत होकर सैयद सज्जाद की तरफ देखकर कहता, सज्जाद मैंने तुझे आजाद किया। खून में इजाफा हुआ इमाम ज़ैनुल आबिदीन के, जैसे खून में इजाफा हुआ, इमाम कहते हैं मैं ऐसे आजाद नहीं हो सकता, पहले मैं अपनी माँ से पूछूं। ये कमीना कहते तू अली का बेटा नहीं, क्या तू हुसैन की पापा का वारिस नहीं? इमाम कहते हैं वारिस मैं हूँ, वो शरीफतुल हुसैन है, हुसैन की वारिस हुसैन की बहन है, मैं बेटा जरूर हूँ, और आंख नम हो गई, मुझे मेरे हिस्से की खैरात मिल गई। इमाम वापस माँ के पास पहुंचे, रोता हुआ सज्जाद सब चुका हुआ, कामा कहता है आजाद अली की बेटी रो करके भी बेटा सज्जाद किधर जा रहा, ना हुसैन ना अब्बास, कहनात में पहले कहती हैं जिनको लेने के लिए जिंदान के दरवाजे पर आया कोई नहीं था, अल्लाह तुम्हारा पुरजा कबूल करे। हुसैन की माँ दुनिया का कोई गम न थे। अली की बेटी ने कहा बेटा सज्जाद इसे कब कुछ हमारी शर्तें, कौन सी शर्तें? क्या सबसे पहले बशीर बिन जज़लम मुहारी कामा ठीक। फिर फरमाया बेटा सज्जाद शाम की औरतों को इकट्ठा किया जाए एक खाली घर। फरमाया अम्मा खाली घर में क्या करना है? फरमाया जिन औरतों ने मेरे पत्थर मेरे सर पे मारे थे, अली की बेटी ने कहना ज़ैनब जा रही है, अगर किसी मसरूर की कोई हसरत हो अली की बेटी हाजिर है। फरमाया तीसरा करबला की लोग इमाम सज्जाद जैसे हाकम के सामने फिर दोबारा आए। फरमाया मेरी माँ की कुछ हसरतें हैं। ये कहता है सज्जाद कौन सी? फरमाया बशीर बिन जज़लम मुहारी। कहता है सज्जाद मंजूर है। फरमाया दूसरी शर्त शुहदा के सर। कहता है मंजूर है। मासूम कहते हैं मेरी माँ की चादर, अल्लाह तुम्हारा पुरसा कबूल करे। थोड़ी सी हाय की आवाज बुलंद करना। आज एक दिन का मेहमान है अली ज़ैनुल आबिदीन, उसका जनाजा बरामद होना है, जिसने करबला में 72 के जनाजे उठाए। तारीख बताती है अली ज़ैनुल आबिदीन और इमाम सज्जाद और हुसैन में थोड़ा सा फर्क है। इमाम हुसैन ने फकत अली के बेटों के जनाजे उठाए थे, सैयद सज्जाद वो है जिसने अली की बेटियों के जनाजे उठाए। आकम का इतना कहना था ओ अल्लाह तुम्हारा पुरसा कबूल करे, हुसैन की माँ दुनिया का कोई गम ना दे। इमाम सज्जाद कहते हैं मेरी माँ कहती है एक मदीने में घर दिया जाए। फरमाया सैयद सज्जाद तुम्हारा वतन तो मदीना है, शाम में घर का क्या करना है? इमाम सज्जाद रोकर कहते हैं अली की बेटी ये कहती है शाम में एक घर मिले, मैं हुसैन को रो नहीं सकी, उस मकान में मैं शाम की औरतों को बुलाऊंगी और हुसैन का गिरिया मैं हुसैन का फुरसा कबूल खाल कर गरीब अमीर की बेटी के घर को आबाद शाह।